इधर देख। तो सोलापुर जी कुछ आज का ज्ञान कुछ आज का ज्ञान सुनने का रे लौड़ा। तुम क्या कर रहा है रे? कुछ नहीं बोल। वो कुछ नहीं, वो वीडियो बना रहा है। लौड़ा बना रहा तो क्या करेगा वीडियो बना के? वो हम तो नहीं बना सकते, वो तो भगवान ने बना के इधर माल में बना रहा हूँ, तुम वीडियो बनाएगा रे? तो क्या बनाए फिर चूतिया। देखिए गांजा पी के उसका हाथ देखिए। हो गया तो देख के तो देख के तो मुझे क्या याद है। वाह